अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम के लिए टाइपिंग टेस्ट कितना ज़रूरी होता है आप सबको पता है। आप लोगों ने जो है अप्लाई भी किया होगा बहुत सारे जूनियर असिस्टेंट पेपर के लिए। तो रिसेंटली कश्मीर यूनिवर्सिटी से भी एडवर्टाइज़ निकले थे जो जूनियर असिस्टेंट पोस्ट्स आए थे कश्मीर यूनिवर्सिटी में। तो फिर उसमें जो है टाइपिंग टेस्ट इम्पॉर्टेंट होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स टाइपिंग टेस्ट अभी कर रहे होंगे, प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो एक छोटा सा वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। आप देखिए ये भाई कैसे टाइपिंग कर रहा है और उसकी एक्यूरेसी क्या रहती है, टाइपिंग स्पीड क्या रहती है। तो इस वीडियो में छोटा सा वीडियो है, आप इसमें ज़रूर देखें इस बाइक की टाइपिंग स्पीड। तो आपने देखा ही होगा इस बाइक का जो ये टाइपिंग स्पीड कितना है, स्पीड एक्यूरेसी कितनी है, स्पीड टाइम क्या है, वो आपने देखा ही होगा। तो आप भी प्रैक्टिस कीजिए अगर आप जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो टाइपिंग के लिए आप ज़रूर प्रिपेयर करिए अपने आप को। बाकी अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, बाय बाय।